दोस्तों, यह गाय बहुत मेहनती है। ये एक बड़ा सा गड्ढा खोदती है और उसमें पानी भरती है। फिर वह उसमें बहुत सारी मछलियां छोड़ देती है। कुछ दिनों बाद वहां एक भालू आता है और मछलियों को पकड़कर खाने लगता है। गाय उसे मना करती है, लेकिन भालू गुस्से में आकर गाय पर हमला कर देता है और उसे पटक कर फेंक देता है। गाय रोते हुए पुलिस स्टेशन फोन करती है। थोड़ी देर में पुलिस वहां पहुंचती है। गाय रो रो कर पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस तुरंत भालू को पकड़कर ले जाती है। ये क्या दोस्तों, अब तक आपने इस भली गाय के लिए एक लाइक नहीं किया?